तू चॉकलेट खाना चावे गेल बाट के, रुई आले टड्डी कड़े लिए फिरूंगा, जीपड़ी में भरे पड़े पिंडे काट के। पकड़ाइए रे पिंडा एक बार। HR 16 मेरे गेल बाबा बोला गेल, यारियां का टोला देवराम गोरे भेज। जेल गेल ब्याह हो रहा गोली का दहेज, मेरे गेल गेल ना होवे चोरी का परहेज। यार मार के न मानस ना माफी मांगते, तेरे शहर चीख मार चोरी का करे।